this video lecture. So in today lecture we will discuss about the diesel cycle, and as we know that the diesel's engine is based on this diesel cycle, the diesel cycle. As like auto cycle, this cycle also contains four processes, but in auto cycle there is two constant volume process and two isentropic process, but in the diesel cycle one is constant volume process, one is constant pressure process, and two is isentropic process. तो जो डीजल साइकिल होता है इसको इन्वेंट किया था रुडोल्फ डीजल ने. रुडोल्फ डीजल वॉज ए जर्मन इंजीनियर एंड ही इन्वेंटेड दिस साइकिल बिफोर 1930. 1913 के पहले उन्होंने इसे फाइंड किया था, बट एक इंसिडेंट हुआ और मिस्ट्रेसली 1913 में रुडोल्फ जो डीजल थे वो डिसअपीयर हो गए और उनका कभी आज तक पता नहीं चला. तो एक जर्मन साइंटिस्ट, जर्मन इंजीनियर ने इसको इन्वेंट किया था और बाद में चल करके इसके ऊपर एक डीजल इंजन बनाया गया. अभी हम लोग पढ़ेंगे कि किस तरीके से डीजल इंजन डीजल साइकिल पर बेस्ड होता है, और फिर हम लोग फाइंड भी करेंगे कि थोड़ा सा एफिशिएंसी का कंपैरिजन करेंगे कि ऑटो साइकिल और डीजल साइकिल एफिशिएंसी में क्या डिफरेंसेस होते हैं. सो लेट्स स्टार्ट करते हैं. पहले कुछ पॉइंट्स लिखते हैं. सो द डीजल साइकिल, दिस साइकिल वॉज कंसीव्ड of by Rudolf Diesel a German engineer for the development of fuel injection oil engines. This cycle is also called as constant pressure cycle . Now we can represent this cycle on PV and PS diagram. So we are trying to draw PV diagram of this diesel cycle. Now on y axis represent the pressure and x axis represent the volume. Now we can draw first process. First one is 1-2-2 and this one is constant pressure process. Then second process is isentropic expansion process. We can represent here PV to power gamma is equal to constant. And the third process is the constant volume process. You can draw a vertical line like this. Then the fourth process is isentropic compression process. You can draw this as like this point is 4. So process 1-2-2 is a constant pressure process. Process 2-3 is the isentropic process, and process 3-4 is the constant volume process, and 4-1 is the
isentropic compression process. We can represent here PV power gamma is equal to constant. So this one is the PV diagram. We can also try to draw TS diagram of this diesel cycle. So this is the TS diagram. In TS diagram, temperature represent on y axis and entropy represent on x axis, and first process is 1 to 2, which is constant pressure process. We can draw to some different color. This one is the first process 1 to 2, and this one is constant pressure process. P is equal to constant. Second process is the isentropic process, and you know that when the entropy is constant, then the process is called isentropic process. And when the entropy is constant, no heat is absorbed or extracted from this process. Third process, we can draw this. First of all, you can draw vertical line. Then this one is the third process, 3 to 4. And this one is the volume, constant volume process. And this one is the 4 to 1 isentropic process. So 2 to 3 and 4 to 1. 2 to 3 and 4 to 1 is the isentropic process in which entropy is constant. So we can write isentropic process, this one, and here also we can write isentropic process. This one is also isentropic process. So आप लोग इसे ड्रॉ करिए. ड्रॉ करने के बाद मैं दोबारा से इसको समझाता हूँ कौन से प्रोसेस में. जिस तरीके से ऑटो साइकिल में हम लोगों ने पूरा डिस्कस किया था, वैसे इसमें हम लोग डिस्कस करेंगे. ठीक है, तो फर्स्ट ऑफ ऑल यू कैन ड्रॉ दिस डायग्राम एज वेल एज यू कैन राइट दिस थ्योरी, देन वी विल फर्दर गो. तो सो इन पीवी डायग्राम, फर्स्ट ऑफ ऑल पीवी डायग्राम में देखते हैं प्रोसेस 1 to 2. इसमें जो ये फिजिकल क्वांटिटीज हैं वो आखिर कैसे वेरी कर रहे हैं वो देखना है. देखिए 1 से 2 पे जाएंगे तो यहां पर देखिए वॉल्यूम की बात की जाए तो V1 यहां पर इसकी वैल्यू V1 यहां पर होगा, एंड V2 की बात की जाए तो इसे वर्टिकल ड्रॉ कर देंगे तो ये होगा V2. सो V1 से V2 इज ग्रेटर देन होगा, इसका मतलब यहां पर क्या हो रहा है, एक्सपेंशन हो तो रहा है, लेकिन अगर प्रेशर की बात की जाए तो P1 इज इक्वल टू P2 होगा. तो यानी ये एक प्रोसेस है जो कि कांस्टेंट प्रेशर प्रोसेस है. इज इट क्लियर? क्लियर है भाई सबको? यस सर. अब आ जाते हैं इसमें, बात करते हैं 2 to 3. तो 2 से 3 में क्या है, ये एक आइसेंट्रोपिक प्रोसेस है, और आइसेंट्रोपिक में भी कांस्टेंट एक्सपेंशन प्रोसेस है, है ना. तो यहाँ क्या हो रहा है, एक हो रहा है एक्सपेंशन इस फील्ड में, यहाँ पर हो रहा है एक्सपेंशन. अब यहाँ पर एक बात समझने वाली है कि हम यहाँ पर एक्सपेंशन रेशियो और कंप्रेशन रेशियो दोनों चीजें लिख सकते हैं. तो एक्सपेंशन रेशियो अगर मैं लिखना चाहूँ तो वो क्या होगा, वो हो जाएगा यहाँ पर V3/V2. अंजुल कुमार यहाँ पर लिखो नहीं बेटा. तो यहाँ पर एक्सपेंशन रेशियो क्या लिख सकते हैं, एक्सपेंशन रेशियो जो कि अभी टर्म आएगा बाद में, फिर से मैं दोबारा क्लियर करूंगा उसे, V3/V2. वैसे ही जब यहाँ कंप्रेशन होगा, माइक ऑफ करो भाई अपना, कौन है अंजुल कुमार, ये आदमी सब पता नहीं क्लास करते हैं कि कहाँ घूमते रहते हैं. चलिए यहाँ पर देखते हैं, तो बात करेंगे जस्ट अपोजिट स्टेप 2 to 3 से, अपोजिट जाते हैं 4 to 1. तो ये भी एक आइसेंट्रोपिक प्रोसेस है, लेकिन इसमें हो रहा है कंप्रेशन, इसमें हो रहा है कंप्रेशन. ठीक है, और जब कंप्रेशन हो रहा है तो यहां पर कंप्रेशन रेशियो भी फाइंड करेंगे.
इसी तरीके से जब कंप्रेशन रेशियो की बात होगी तो वो हो जाएगा V4 upon V1, ये कंप्रेशन रेशियो हो गया। ठीक है, कैसे रिप्रेजेंट करेंगे बाद में भी डेरिवेशन में देखेंगे कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, R से करेंगे, R1 से करेंगे, है ना। अब इसमें एक चीज और समझने वाली बात है, वो देखिएगा यहाँ पर। इस पहले प्रोसेस में 1 से 2 में, ये जो पहला प्रोसेस होता है ना, यहीं पर क्या होता है, फ्यूल का इंजेक्शन होता है, फ्यूल सप्लाई होता है, यानी इसमें जो सप्लाई होता है वो हीट का एंट्री होता है, यहाँ होता है हीट एड होता है 1 to 2 में। और जब फ्यूल का इंजेक्शन स्टार्ट होता है 1 से और एंड होता है 2 पर, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको समझिएगा। फ्यूल का इंजेक्शन, फ्यूल की सप्लाई जो स्टार्ट होगा 1 से और एंड होगा 2 से, इसको कहते हैं कट ऑफ रेशियो। एक कहलाता है कट ऑफ रेशियो, इसको रिप्रेजेंट करते हैं रो से, एंड दिस वन इज द V2 upon V1। क्लियर है, सबको समझ में आया कट ऑफ रेशियो? हाँ भाई, कट ऑफ रेशियो फिर से समझिए। जो प्रोसेस 1 से 2 है, ये फर्स्ट प्रोसेस है, इसी में हीट का एडिशन होता है, इसी में फ्यूल की सप्लाई होती है इंजन के अंदर। तो फ्यूल की सप्लाई स्टार्ट होगा 1 से और एंड होगा यानी कट होगा 2 पर, इसीलिए कहते हैं कट ऑफ हो गया, फ्यूल की सप्लाई कट ऑफ यानी बंद कर दी गई। तो 1 से स्टार्ट हुआ, 2 पर एंड हुआ, तो V2 upon V1 को कहेंगे कट ऑफ रेशियो। इज इट क्लियर? अब समझ में आ गया? Yes. इसी तरीके से देखिए, अगर 3 से 4 की बात की जाए तो यहां पर होता है हीट का रिजेक्शन, हीट का रिजेक्शन। अच्छा, कोई कैसे कह रहा है कि सर यहाँ पर हीट का रिजेक्शन होगा या हीट का एडिशन, ये पता चलेगा टीएस डायग्राम से। आइए टीएस डायग्राम में देखते हैं। 1 से 2 अगर हीट ऐड हो रहा है, इसका मतलब बॉडी का एंट्रोपी इंक्रीज होगा या डिक्रीज होगा, बताइए सर? इंक्रीज होगा, इंक्रीज होगा। आइए 1 से 2 में देखते हैं। 1 से 2, 1 की बात की जाए तो यहाँ पर है S1, और 2 की बात की जाए तो यहाँ पर है S2। तो S1 से S2, S2 इज ग्रेटर देन S1, यानी एंट्रोपी इंक्रीज हो रहा है, ऑब्वियसली हीट ऐड हुआ यहाँ पर, दिख गया सही है। सेकंड देखा जाए, 3 से 4 हीट अगर रिजेक्ट हुआ, इसका मतलब वहां पर एंट्रोपी डिक्रीज हुआ, और एंट्रोपी डिक्रीज का मतलब हीट रिजेक्ट हुआ। देखिए 3 से 4 में जाते हैं, 3 से 4 तो 3 ज्यादा है 4 कम है, इसका मतलब एंट्रोपी क्या हुआ, डिक्रीज हुआ, एंट्रोपी यहां पर डिक्रीज हुआ। ठीक है, तो ये बात भी हमें दिख गई यहां से। चीज और समझने वाली बात है कि यहां पर क्या होगा, V3 is equal to V4 होगा कि नहीं? हाँ भाई सही है, यस सर होगा। ये बात भी, ये टर्म याद रखिएगा, बाद में आएगा, है ना, ग्राफ से आप लोग देख लीजिएगा वहां पर। ठीक है, तो यहां तक क्लियर है भाई सबको, डायग्राम सबको समझ में आ गया? यस सर, यस सर। ठीक है, मैं इसका स्क्रीनशॉट भेज दे रहा हूं, इसके बाद हम लोग आगे फर्दर प्रोसीड करते हैं इस पे। नाउ नेक्स्ट, मूव ऑन। सो द आइडियल डीजल साइकिल consist of following processes. First one is constant pressure process. Second one is isentropic expansion process. And this one is 2, 2, 3. And first one is 1, 2, 2. Third process is constant volume process. And this one represented as 3 to 4. And the last one is
आइसेंट्रोपिक कंप्रेशन प्रोसेस। And we can represent as a 4-2-1. Now we make first heading, which is constant pressure process. One to two. आप लोग साथ में इसको लिखते चलिएगा। During this process, heat is added to the system due to heat addition. The temperature of the working substance increases from 1 to 2. Both volume and entropy and entropy increases from V1 to V2 and S1 to S1, S2 respectively. So now we can write as Q12 is equal to MCP T2 minus T1. एक चेंज है यहाँ पर। इन लास्ट लेक्चर जब हमने ऑटो साइकिल डिस्कस किया था तो वहां पर सीपी की जगह सीवी था, है ना? वहां पर सीपी ना होकर के सीवी था, तो क्योंकि वो पर कांस्टेंट वॉल्यूम प्रोसेस था, यहाँ पर जो हीट एडिशन है वो कांस्टेंट प्रेशर पे है, इसलिए जो स्पेसिफिक हीट है कांस्टेंट प्रेशर पे लिखा हमने। ठीक है, नोट कर लीजिए, उसके बाद आगे फर्दर प्रोसीड करते हैं। नाउ द सेकेंड प्रोसेस, second process is isentropic expansion which we can represent as 2-3. So in this stage the working substance is expanded from state 2 to 3 isentropically. Pressure and temperature decreases from 2 to 3 and 2 to 3 respectively.
volume increases from V2 to V3. As we have earlier explained that in TS diagram, we have shown that in 2 to 3, entropy is constant. And हमने ये जाना भी था कि जब एंट्रोपी कांस्टेंट होगा तो सिस्टम में ना ही हीट ऐड होता है और ना ही सिस्टम से हीट रिजेक्ट होता है. इसका मतलब वी कैन राइट हियर Q2-3 इज इक्वल टू 0. तो प्रोसेस 2-3 में कोई भी हीट सप्लाई नहीं हो रहा. ठीक है, चलिए इसको नोट करिए. सेकंड प्रोसेस में आप लोग, फर्स्ट प्रोसेस हमने नोट कर लिया था. यस सर. ठीक है, now the third process is constant volume heat rejection process. Constant volume heat rejection process 3-4. Now we can write this as during this process heat is rejected from the system so temperature decreases from T3 to T4. Also, pressure and entropy decreases from P3 to P4 and S3 to S4 respectively. So now heat rejection हम लिख सकते हैं यहाँ पर. Heat rejection Q3-4 is equal to MCV T3 minus T4. ठीक है, तो यहां तक नोट करिए जल्दी से. देखिए 2 मिनट का टाइम है इस लेक्चर को खत्म होने में, तो जल्दी से नोट कर लीजिए. उसके बाद हम लोग